दोस्तों अक्सर हम सड़क पर चल रही तेजी से कार को या फिर बस को देखते हैं और आपने उस तेजी से चल रही कार के या फिर बस के पहिए की आवाज़ भी सुनी होगी। ये पहिए कुछ ज़्यादा बड़े तो नहीं होते, लेकिन चल रहे 80-90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये पहिए बहुत तेज शोर करते हैं। लेकिन आपने ये कभी सोचा है, आप इतनी विशालकाय पृथ्वी पर रहते हैं और ये विशालकाय पृथ्वी अपनी दूरी पर 1600 किलोमीटर पर आवर घंटे की स्पीड से घूमती है, तो इसकी आवाज़ कैसी होगी? सोच कर ही रोमांचक महसूस होता है और मन में एक सवाल भी उठता है कि अंतरिक्ष में ध्वनि कैसे पैदा हो सकती है। ये बात सच है कि अंतरिक्ष में वैक्यूम है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अंतरिक्ष में ध्वनि नहीं। दरअसल अंतरिक्ष में ये आवाज़ें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की वेव्स की फॉर्म में होती हैं, जिसकी वजह से ये आवाज़ें हमारे लिए सुनना तो असंभव है, लेकिन अंतरिक्ष में मौजूद इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को मैकेनिकल वेव्स में कन्वर्ट किया जा सकता है और इसकी वजह से हम अंतरिक्ष में मौजूद आवाज़ों को सुन सकते हैं। इन आवाज़ों को विभिन्न प्लैनेट के चुंबकीय क्षेत्र से लिया जाता है और इन्हें ध्वनि तरंगों में कन्वर्ट किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको अंतरिक्ष के विभिन्न प्लैनेट के ग्रहों की आवाज़ को सुनाते हैं। और दोस्तों, आप इन सभी ग्रहों की आवाज़ को सुनने के बाद हमें कमेंट करके बताना कि आपको सबसे भयानक कौन सी ग्रह की आवाज़ लगी और आपको हमारी पृथ्वी यानी अर्थ की आवाज़ कैसी लगी। हमें ये भी कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों, हो सके तो हेडफोन को ज़रूर पहन लें ताकि आप सभी ग्रहों की आवाज़ बहुत आराम से सुन सको। तो सबसे पहले मरकरी यानी बुध ग्रह की आवाज़। वीनस यानी शुक्र ग्रह की आवाज़। अर्थ यानी हमारी पृथ्वी की आवाज़। मार्स यानी मंगल ग्रह की आवाज़। जुपिटर यानी गुरु ग्रह की आवाज़। सैटर्न यानी शनि ग्रह की आवाज़। यूरेनस ग्रह की आवाज़। नेपच्यून ग्रह की आवाज़। दासन यानी सूर्य की आवाज़। प्लूटो ग्रह की आवाज़। मून यानी चंदा मामा की आवाज़। और ये है ब्रह्मांड की आवाज़।
तो दोस्तों आपको सबसे खतरनाक और सबसे डरावनी आवाज़ कौन सी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, और हमारी अर्थ की आवाज़ आपको कैसी लगी हमें ये कमेंट करके बता देना। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं ऐसी मज़ेदार वीडियो लाता रहता हूँ। इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हो, यूज़र नेम है थिंकएक्स, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। मैं मिलता हूँ आपसे किसी अगली मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।